अक्षत, व्हाट इज योर नेम? अक्षत। ओके, बुक को पहले नामो कीजिए, नामो कीजिए। गुड। यहाँ पे बर्ड्स लिखा हुआ है, क्या है बेटा? बस। बर्ड्स। अभी मुझे यहाँ बताइए पीकॉक कहाँ है? ओके, और मुझे बताइए यहाँ पे ऑस्ट्रिच कहाँ है? ओके, और बताइए पिजो स्पैरो कहाँ है? ऑस्ट्रिच। ओके, स्पैरो कहाँ है? स्पैरो, वेरी गुड। और क्रो कहाँ लिखा हुआ है? क्रो, क्रो। ओके, आउल कहाँ है? ओके, स्वान कहाँ है? ओके, हेन कहाँ है? हेन, क्रो। हेन कहाँ है बेटा? हेन, हेन। ओके, और मुझे बताइए वुड पिकर कहाँ है? वुड, वुड पिकर यहाँ है ना? ओके, वल्चर कहाँ है? ओके, आपको मालूम है इसको क्या बोलते बेटा? क्या? पिकिक, पिकॉक। ये क्या है बेटा? ऑस्ट्रिच है। ओके, क्या है? ओके, और ये वाला क्या है बेटा? ये वाला क्या है? हाँ, ऑस्ट्रिच। इसका नाम बताइए, इसका नाम क्या है? इसका नाम क्या है? क्रो। कैसे करता है क्रो? का, का। कैसे करता है? का, का। अच्छा, अभी मुझे बताइए पिजन कहाँ है? यहाँ पे पिजन कहाँ है? ओके, और हेन कहाँ है? हेन, ना ना, ये हेन, हेन, हेन दिखाइए पहले। क्रो, क्रो कैसे करता है? का। अच्छा, हेन कहाँ बताइए? हेन। ओके, हेन कैसे करता है? कुकू रुकू। कैसे करता है? ओके, अभी मुझे बताइए वुड पिकर कहाँ है? वुड पिकर। ओके, और ऑल कहाँ है? ओके, और स्वान कहाँ है? ओके, और वल्चर, वल्चर। डालिया नहीं, पहले वल्चर दिखाओ, यहाँ पे वल्चर कहाँ है? ओके, और बाकी का बाद में लर्न करना है, ठीक है बेटा? पहले बाय कीजिए मम्मी को। बाय।